खुले मैदान में सुबह की शांति धोखा देती है। एक भैंसा सामान्य रूप से घास चर रहा है। धीमी चाल, शांत सांसें, आसपास कोई हलचल नहीं। यही वह पल होता है जब खतरा अक्सर नजर नहीं आता। जमीन के पास छुपा जहर बचाव में काटता है और कहानी यहीं से बदल जाती है। शुरुआत में कुछ खास नहीं दिखता, लेकिन असर धीरे धीरे सामने आता है। भैंसे की चाल बिगड़ने लगती है, पैर लड़खड़ाते हैं, सांसें भारी हो जाती हैं और मुंह के किनारों पर सफेद झाग जमा होने लगता है। कुछ दूरी तक वह चलता है, फिर शरीर जवाब देना छोड़ देता है और मैदान एक बार फिर शांत हो जाता है। समय बीतता है। ऊपर से देखने पर वही जगह है, नीचे पड़ा हुआ शरीर और दूर क्षितिज से एक शेर धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ। वह रुकता है, सूंघता है, हालात को परखता है और फिर भोजन शुरू करता है। कुछ देर तक सब सामान्य लगता है, लेकिन असर यहीं खत्म नहीं होता। शरीर में बचे रसायन अब दूसरे शरीर में काम करने लगते हैं। शेर की चाल बदलती है, संतुलन बिगड़ता है, कदम भारी पड़ने लगते हैं और मुंह से झाग व पानी जैसा तरल गिरने लगता है। हर कदम के साथ ताकत कम होती जाती है, सांसें अनियमित हो जाती हैं, हरकतें धीमी पड़ती हैं। आखिरकार मैदान फिर से खामोश हो जाता है। हवा चलती है, घास हिलती है और कोई प्रतिक्रिया नहीं बचती। यह ताकत या शिकार की कहानी नहीं थी, यह समय और जहर की कहानी थी। एक ऐसा असर जो धीरे चलता है,